सर्दियों की एक शाम थी जब हल्की हल्की बारिश की बूंदें जमीन को चूम रही थीं। चारों ओर एक अजीब सी नमी थी, जैसे आसमान भी किसी दर्द को महसूस कर रहा हो। मुंबई की इसी भीगी भीगी शाम में कैफे ब्लू हार्ट के कोने में बैठा था अद्वित, एक मशहूर लेखक जिसके शब्द लाखों दिलों पर राज करते थे। पर आज उसकी आंखों में एक अजीब सा खालीपन था, एक इंतजार था, शायद किसी के लौट आने का। एक कॉफी देना, वही पुरानी ब्लैक विदाउट शुगर, अद्वित ने वेटर से कहा और खिड़की के बाहर देखने लगा। दीवाने से तेरी क्या हो गई खता, इश्क के रास्ते में क्यों लग गई सजा। उसने अपने ही लिखे शब्दों को बुदबुदाया और फिर उसकी आंखों के सामने एक चेहरा उभर आया, इरा का चेहरा। वही इरा जिसकी हंसी उसके लिए जिंदगी की सबसे प्यारी धुन थी। वही इरा जिसकी झीलसी गहरी आंखों में वो हर रोज खुद को डूबते हुए महसूस करता था। लेकिन अब वो कहीं नहीं थी। अद्वित, जल्दी आओ ना, ये बारिश देखो, कितनी खूबसूरत लग रही है, इरा ने बालकनी से आवाज दी थी। अद्वित ने लैपटॉप बंद किया और उसकी तरफ देखा। गीले बाल, चेहरे पर ताजगी, हल्की सी गुलाबी साड़ी में लिपटी हुई उसकी इरा किसी परी से कम नहीं लग रही थी। बारिश हर बार इतनी खास क्यों लगती है तुम्हारे साथ, अद्वित ने मुस्कुराते हुए पूछा। क्योंकि बारिश में इश्क होता है। जैसे पहली बारिश में मिट्टी की खुशबू, वैसे ही तुम्हारी बाहों में दुनिया की सबसे प्यारी खुशबू, इरा ने शरारती अंदाज में जवाब दिया और उसे अपनी बाहों में भर लिया। तुम्हें पता है मैं तुमसे कितना प्यार करता हूँ, अद्वित ने उसके माथे पर हल्की सी चुंबन देते हुए कहा। पता है, लेकिन फिर भी हर रोज सुनना अच्छा लगता है, इरा ने उसकी बाहों में समाते हुए कहा। पर ये ख्वाब ज्यादा दिन तक नहीं टिके। वो दिन भी बारिश का ही था जब इरा ने अद्वित को छोड़ा था। तुम क्यों नहीं समझते अद्वित, मेरा परिवार ये रिश्ता कभी नहीं मानेगा। मेरे पापा ने साफ मना कर दिया है। वो मुझे शादी के लिए मजबूर कर रहे हैं। इरा की आंखों में आंसू थे। तो क्या तुम प्यार को यूं ही हार जाने दोगी, अद्वित की आवाज में दर्द था। प्यार सिर्फ हमारे बस में नहीं होता अद्वित, कभी कभी हालात हमसे हमारी सबसे प्यारी चीजें छीन लेते हैं, इरा ने कहा और मुड़ गई। अद्वित ने उसकी कलाई पकड़ ली। अगर तुम जाओगी तो मैं टूट जाऊंगा, इरा। टूटने दो, लेकिन हमें ये रास्ते अलग करने होंगे। उसने खुद को उसकी पकड़ से छुड़ाया और चली गई। कैफे की खिड़की के बाहर बारिश तेज हो गई थी। अद्वित ने अपनी कॉफी का आखिरी घूंट भरा और अपनी डायरी के पन्नों पर कुछ लिखने लगा। तू ही बताए खुदा, दीवाने से तेरी क्या हो गई खता। कभी दरवाजे पर घंटी बजी और किसी ने अंदर कदम रखा। भीगे हुए बाल, वही गहरी आंखें, वही मासूम मुस्कान। इरा, अद्वित की सांसें थम गई। वो वहीं खड़ी थी, आंखों में वो ही पुरानी बेचैनी, होठों पर हल्की सी कंपकंपी। क्या मैं अंदर आ सकती हूँ, उसने धीमी आवाज में पूछा। अद्वित की आंखों में नमी थी। उसने धीरे से अपना हाथ बढ़ाया और इरा बिना कुछ कहे उसकी बाहों में समा गई। अब की बार छोड़कर जाने नहीं दूंगा, अद्वित ने उसके कानों में फुसफुसाया। अब की बार छोड़कर जाने नहीं दूंगी, इरा ने उसकी पकड़ और कस ली। बारिश तेज हो गई थी, पर इस बार ये बारिश जुदाई की नहीं, मिलन की थी। कैफे ब्लू हार्ट में हल्की पीली रोशनी फैली थी। बाहर बारिश अब भी तेज थी, पर अंदर का माहौल एक अजीब सी गर्मी लिए हुए था, शायद बीते लम्हों की, शायद फिर से जागी मोहब्बत की। इरा की आंखें अद्वित से हजार सवाल पूछ रही थीं, और अद्वित की निगाहों में बस एक ही जवाब था, इंतजार। बैठोगी, अद्वित ने अपनी आवाज को स्थिर बनाए रखने की कोशिश की। इरा हल्के से मुस्कुराई, लेकिन उसकी आंखों में कुछ बयान न किया गया दर्द झलक रहा था। वह धीरे से सामने वाली कुर्सी पर बैठ गई। अद्वित ने एक वेटर को इशारा किया। एक ब्लैक कॉफी और एक कैपेचिनो, एक्स्ट्रा मिल्क, नो शुगर।
इरा ने चौंक कर उसे देखा। तुम्हें अब भी याद है? अद्वित ने एक गहरी सांस ली। कुछ चीजें भुलाई नहीं जा सकती इरा, जैसे तुम्हारी कॉफी की पसंद, जैसे तुम्हारी बारिश से मोहब्बत, जैसे मेरा तुम्हें हर सांस में महसूस करना। इरा की आंखें नम हो गईं। उसने खिड़की के बाहर देखा। बारिश अब भी अपनी पूरी शिद्दत से बरस रही थी। तुम अचानक यहाँ कैसे? अद्वित ने हल्की मुस्कान के साथ पूछा, पर उसकी आवाज में एक अनकहा डर था कि कहीं यह कोई अधूरा सपना न बन जाए। इरा ने अपनी उंगलियां आपस में उलझाई, जैसे कोई सही शब्द ढूंढ रही हो। मैं बस कुछ अधूरा छोड़ आई थी शायद। अधूरा? अद्वित ने उसकी आंखों में झांका। हमारे बीच सब कुछ खत्म हो चुका था इरा। तुम्हारी जुदाई की उस रात ने मेरे अंदर के हर एहसास को मार दिया था। क्या सच में? इरा की आवाज में कंपन था। तो फिर यह इंतजार क्यों था? यह तड़प क्यों थी? तुम्हारी कविताओं में अब भी वही दर्द क्यों है? अद्वित चुप हो गया। वह जानता था कि वह आज भी इरा से उतना ही प्यार करता है जितना पहली बार उसे देखा था, लेकिन वह यह भी जानता था कि उसने इरा के जाने के बाद खुद को कितना संभाला था। इरा, अगर तुम यह सब जानती थी तो फिर वापस क्यों आई हो? इरा ने एक लंबी सांस ली, जैसे खुद को किसी बड़े सच के लिए तैयार कर रही हो। क्योंकि मैंने अपने डर को हरा दिया है। अद्वित ने हैरानी से उसे देखा। तुम्हें पता है, जिस दिन मैंने तुम्हें छोड़ा था उसके बाद मैं खुद को हर दिन कोसती रही। इरा की आवाज में दर्द था। मैंने अपने पापा की बात मानकर एक ऐसा रिश्ता स्वीकार किया जो मैंने कभी चाहा ही नहीं, लेकिन फिर मैंने अपने दिल की सुनी और अब मैं यहाँ हूँ, अपने उस इश्क के पास जिसे मैं कभी छोड़कर जाना ही नहीं चाहती थी। अद्वित की आंखों में हल्की नमी उभर आई। तो क्या अब कोई तुम्हें रोकने वाला नहीं है? उसने धीमे से पूछा। इरा ने हल्की मुस्कान के साथ सिर हिलाया। अब कोई नहीं, अब सिर्फ मैं हूँ, तुम हो और यह बारिश जो हर बार हमें करीब ले आती है। अद्वित ने उसकी ओर अपना हाथ बढ़ाया। तो क्या इस बार तुम मुझे छोड़कर नहीं जाओगी? इरा ने उसके हाथ को थाम लिया। अब की बार मैं तुम्हें छोड़कर नहीं जाऊंगी अद्वित। अब की बार मैं तुम्हारी बाहों में अपने पूरे जहां की तलाश कर रही हूँ। अचानक कैफे के स्पीकर पर धीमी रोमांटिक धुन बजने लगी। अद्वित ने इरा की आंखों में देखा। एक आखिरी बार बारिश में भीगोगी मेरे साथ? इरा हंस पड़ी। हर बार आखिरी बार लगता है, लेकिन हमारे लिए यह सिर्फ एक नई शुरुआत है। अद्वित ने उसकी हथेलियों को कसकर पकड़ा और दोनों बाहर बारिश में भीगने लगे। सड़कों पर नमी थी, हवाओं में मोहब्बत थी और उन दोनों के दिलों में सिर्फ एक दूसरे के होने का एहसास था। बारिश की बूंदें उनके चेहरे पर गिर रही थीं, पर आज यह बारिश जुदाई की नहीं, बल्कि फिर से मिले दो दिलों की थी। एक नए प्यार की, एक नए वादे की। अब की बार तुम्हें छोड़कर जाने नहीं दूंगा इरा। अब की बार तुम्हें छोड़कर जाने नहीं दूंगी। अद्वित और दोनों उस बरसती बारिश के बीच एक दूसरे की बाहों में सिमट गए, जैसे वक्त ने उन्हें फिर से वही पहला प्यार लौटा दिया हो। बारिश की ठंडी बूंदें अब भी उनकी त्वचा को छू रही थीं, लेकिन इस बार यह ठंडक नहीं, बल्कि एक सुकून लेकर आई थी। अद्वित और इरा दोनों कैफे ब्लू हार्ट के बाहर खड़े थे, एक दूसरे का हाथ थामे, जैसे एक भी पल जाया नहीं करना चाहते थे। अद्वित ने इरा की आंखों में झांका, जहां एक दुनिया छुपी थी, दर्द, पछतावा, प्यार और सबसे ऊपर वापसी की राहत। चलो कहीं दूर चलते हैं इरा, जहां बस हम हो, हमारी मोहब्बत हो और यह बारिश हो। अद्वित ने धीरे से कहा। इरा ने हल्की मुस्कान के साथ उसकी उंगलियां और कस ली। इस बार अगर मैं तुम्हारे साथ कहीं चली गई तो वापसी का रास्ता भूल जाऊंगी। उसकी आवाज में एक अद्भुत अपनापन था। तो भूल जाओ न। अद्वित ने उसके भीगे चेहरे को अपनी हथेलियों में थामते हुए कहा। मैं तुम्हें कभी लौटने ही नहीं दूंगा। अद्वित और इरा एक टैक्सी लेकर मुंबई की नरीमन पॉइंट की ओर निकल पड़े। समंदर किनारे तेज बारिश हो रही थी।
लेकिन समंदर जितना उग्र था, उनका प्यार उतना ही शांत। याद है पहली बार हम यहीं आए थे, इरा ने हल्की मुस्कान के साथ कहा। अद्वैत ने उसकी तरफ देखा। यादें मेरी डायरी के पन्नों से कभी गायब नहीं होती इरा। इस जगह की हर बूंद, हर लहर गवाह है हमारे इश्क की। इरा ने उसकी ओर झुकते हुए पूछा, और वो पहली मुलाकात? अद्वैत मुस्कुराया। कैफे में कॉफी की पहली चुस्की के साथ तुम्हारा वो अजीब सा चेहरा, जब तुम्हें एहसास हुआ कि तुम्हारी कॉफी में शुगर नहीं थी। इरा हंस पड़ी। तुम्हें अब भी याद है? तुम्हारी हर बात याद है इरा। जिस दिन तुम्हें भूल जाऊंगा, उस दिन लिखना छोड़ दूंगा, अद्वैत ने गंभीर लहजे में कहा। बारिश कुछ देर बाद रुक गई थी। दोनों समंदर किनारे बैठे थे। इरा अद्वैत के कंधे पर सिर रखे हुए थी। अचानक इरा ने एक गहरी सांस ली और बोली, अद्वैत, इस बार मैं तुमसे एक वादा करना चाहती हूँ। अद्वैत ने उसकी तरफ देखा। क्या? अब कोई मजबूरी, कोई डर, कोई बेड़िया हमें जुदा नहीं कर सकती। अब मैं सिर्फ तुम्हारी हूँ और हमेशा तुम्हारी रहूंगी। इरा की आवाज में ठहराव था। अद्वैत ने हल्की मुस्कान के साथ उसका हाथ थाम लिया। और मैं तुम्हारा इरा, हमेशा। आखिरी रात जो हमेशा के लिए उनकी हो गई। अगली सुबह तक इरा और अद्वैत एक दूसरे के इतने करीब आ चुके थे कि अब जुदाई का कोई सवाल ही नहीं था। इरा ने अपने परिवार से बात कर ली थी और पहली बार उसने अपनी जिंदगी का फैसला खुद लिया था। अब बस एक चीज बाकी है, इरा ने शरारती अंदाज में कहा। क्या? अद्वैत ने पूछा। हमारी पहली बारिश के नाम पर मुझे एक कविता सुनाओ, इरा ने मुस्कुराते हुए कहा। अद्वैत ने उसकी आंखों में झांकते हुए कहा, बारिश की हर बूंद तेरी बाहों का एहसास है, तेरी हंसी में छुपा मेरा हर उजास है। तू अगर मेरे साथ है तो हर रात चांदनी, तेरे बिना हर दिन वीरान और उदास है।